Hello everyone. Today we learn the sound of E. लास्ट वीडियो में हमने क्या लर्न किया था? साउंड ऑफ ए। और आज हम करेंगे साउंड ऑफ ई, लॉन्ग एंड शॉर्ट साउंड ऑफ ई। एंड नाउ I read this sentence. There is a key in the net. In this sentence, the keyword and net word. यहाँ पर हम क्या देखेंगे? हम क्या कर रहे हैं आज? साउंड ऑफ ई, लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड ऑफ ई। तो यहाँ पर क्या है? KEY की एंड NET नेट। इनमें से कौन सा साउंड लॉन्ग साउंड ऑफ ई है और कौन सा वर्ड है वो शॉर्ट साउंड ऑफ ई? की, KEY की। तो यहाँ पर ई का साउंड क्या आ रहा है? लॉन्ग आ रहा है, ई। जैसे हम हिंदी में पढ़ते हैं ना, ई, बड़ी ई की मात्रा ई। तो यहाँ पर ई का जो साउंड है वो बड़ी ई की मात्रा की तरह आ रहा है। जैसे हम बड़ी की मात्रा बोलते हैं ई, तो वहाँ पर क्या है? ई का साउंड क्या है? लॉन्ग साउंड है। अब यहाँ पर इस वर्ड पर देखो, NET नेट, नेट। तो यहाँ पर ई का साउंड क्या आ रहा है? हिंदी में हमारा जो होता है व्यंजन अ, यस, अ के जैसा साउंड आ रहा है, अ, NET नेट, अ, नेट। तो यहाँ पर ई का साउंड कैसा आ रहा है? अ। इट इज़ अ सिंपल ट्रिक, लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड ऑफ ई। अगर तो ई का साउंड आ रहा है ई, बड़ी ई की मात्रा ई, ऐसे आ रहा है ई, तो इट मीन्स दिस वर्ड इज़ अ लॉन्ग साउंड ऑफ ई। अगर ई का साउंड उस वर्ड में आ रहा है अ, NET नेट, अ का साउंड आ रहा है उसमें, तो इट मीन्स इट इज़ अ short sound of E. Now you understand? Very good. The E in the key makes a long sound. तो क्या कह रहा है यहाँ पर? जो की वर्ड है उसमें E का जो साउंड है वो कैसा बन रहा है? लॉन्ग साउंड। And the E in the net makes a short sound. और नेट में E का साउंड क्या बन रहा है? शॉर्ट साउंड। Just like a, the vowel E can also be used to make लॉन्ग एंड शॉर्ट साउंड। जैसे हमने अ का जो वर्ड है लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड रीड किया था, वैसे ही हम ई का साउंड बना सकते हैं लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड। ओके, एंड नाउ आई डू दिस एक्सरसाइज। यस, लुक एट द वर्ड्स बिलो। नीचे लिखे जो वर्ड्स हैं उनको हमें देखना है। सर्कल द वर्ड्स विद द शॉर्ट ई साउंड। और वहीं पर सर्कल द वर्ड्स विद द शॉर्ट ई साउंड। अगर ई का साउंड शॉर्ट है तो हमें इस वर्ड को क्या करना है? सर्कल। एंड देन अंडरलाइन द वर्ड्स विद द लॉन्ग ई साउंड। अगर उसका साउंड जो है किसका? ई का साउंड लॉन्ग आ रहा है तो हमें क्या करना है? अंडरलाइन। इससे पहले हमने ए साउंड में यही किया था कि अगर ए का साउंड शॉर्ट आ रहा है तो हमने किया था सर्कल, और अगर ए का साउंड लॉन्ग आ रहा है तो अंडरलाइन। देन सेम प्रोसेस इज हियर। अगर ई का साउंड शॉर्ट आ रहा है तो इट मीन्स हमें उस वर्ड को क्या करना है? सर्कल। और अदरवाइज ई का साउंड आ रहा है लॉन्ग तो इट मीन्स देन अंडरलाइन द वर्ड्स। तो हमें उन वर्ड्स को अंडरलाइन करना है। ओके, नाउ आई रीड दिस वर्ड। फर्स्ट वन इज NEST, नेस्ट, नेस्ट। यहाँ पर ई का साउंड क्या है? बड़ी ई की मात्रा वाला है या अ का? नेस्ट। तो बड़ी की मात्रा तो नहीं आ रहा है, तो कैसा साउंड आ रहा है? अ, नेस्ट, नेस्ट। तो इट मीन्स इट इज द शॉर्ट साउंड ऑफ ई वर्ड। अब ये कौन सा वर्ड है? शॉर्ट साउंड ऑफ ई। और शॉर्ट साउंड ऑफ ई को हमें क्या करना है? इस वर्ड को हम क्या करेंगे? अंडरलाइन या फिर सर्कल? क्या करेंगे? यस यस, सर्कल। वेरी गुड। एंड नाउ वी रीड द नेक्स्ट वन। ME, मी, मी। यस, व्हाट इज द इट साउंड? व्हाट इज इट साउंड? इट्स साउंड इज लॉन्ग साउंड। मी, ME,
मी, तो यहाँ पर क्या है कि बड़ी ई की मात्रा का साउंड आ रहा है ई इस वर्ड में। इस वर्ड में ई का साउंड कैसा आ रहा है? बड़ी ई की मात्रा का। बड़ी ई की मात्रा हम बोलते हैं ना ई, बड़ी ई की मात्रा ई हिंदी में बोलते हैं ना, तो वैसा साउंड आ रहा है। इट मीन्स इट इज़ द लॉन्ग साउंड ऑफ ई। तो लॉन्ग साउंड ऑफ ई को हमें क्या करना है? यस, सर्कल या फिर अंडरलाइन? अंडरलाइन। वेरी गुड, वेरी नाइस। एंड नेक्स्ट वन इज पैग, PEG, पैग। तो यहाँ पर ई का साउंड कैसा आ रहा है? अ के जैसा। हम बोलते हैं ना हिंदी में ई का साउंड कैसा आ रहा है? पैग, तो इट मीन्स इट इज़ अ शॉर्ट साउंड ऑफ ई। तो शॉर्ट साउंड को हमें क्या करना है? सर्कल। वेरी नाइस। एंड द नेक्स्ट वन इज लीफ, LEAF, लीफ। यहाँ पर ई का साउंड कैसा? वेरी गुड, बड़ी की मात्रा का साउंड है लीफ। तो इट मीन्स आई अंडरलाइन दिस वर्ड। तो हमें इस वर्ड को क्या करना है? अंडरलाइन करना है। ओके, लॉन्ग साउंड को हमें क्या करना है? अंडरलाइन। लीफ, LEAF, लीफ। इज लेग, LEG, लेग, लेग। तो यहाँ पर ई का साउंड आ शॉर्ट या लॉन्ग? लेग। यस, अ का साउंड आ इट मीन्स शॉर्ट साउंड। और शॉर्ट साउंड के लिए हमें क्या करना है? इसको सर्कल करना है। द लास्ट वन इज बी, बी। यस, इट इज अ लॉन्ग साउंड ऑफ ई वर्ड। तो इट मीन्स हमें इसे क्या करना है? लॉन्ग साउंड ऑफ ई वर्ड को अंडरलाइन। यस, very nice. So I complete this all E, long sound and short sound words. I complete all these words. Yes, very nice. Okay students, thank you. Bye bye.